आजकल के बदलते हुए मौसम में ये बहुत ही कॉमन हो गया है बच्चों को खांसी जुकाम हो जाना, कोल्ड एंड कफ होना। तो इसी से बचने के लिए और या फिर अगर बच्चों को हो जाता है तो इसी के लिए हम आज लेके आ रहे हैं एक होम रेमेडी। तो इसमें बहुत ही सिंपल है और इजी भी है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं अगर आपके बच्चों को भी ये तकलीफ हो रही है। तो इसमें लेंगे हम एक ये तेल, सरसों का तेल हमने लिया है। इसमें सरसों का तेल ले लेंगे और एक लहसुन की कली ले लेंगे, तो ये ले लेंगे। और हम लेंगे थोड़ी सी अजवाइन, और ये हमने ले ली है अजवाइन। तो इन तीनों की हेल्प से हम अभी तेल बनाएंगे मसाज के लिए बच्चों के लिए, जिससे कि उन्हें बहुत रिलीफ मिलता है। तेल ले लेना एक कटोरी में, लहसुन और अजवाइन। तो चलिए अभी हम आपको बना के दिखाते हैं। पहले हम कुछ लहसुन की कली छील लेते हैं, पूरी नहीं डालनी है, अपने अकॉर्डिंग जितना आप तेल ले रहे हो उसके अकॉर्डिंग लहसुन की कली लेनी है। जैसे कि अगर हमने इतना का तेल लिया है तो इसके लिए हम 5-6 लहसुन की कली इसमें डाल लेंगे। तो चलिए आपको बताते हैं आगे। तो ये लहसुन की कलियां हमने छील के रख ली हैं। अब इन्हें हम थोड़ा कट करके डालेंगे तेल में, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी हैं और अगर हमें इन्हें अच्छे से पकाना है तो इसलिए हम इनको 2 पीसेस में कट कर लेंगे। अजवाइन सब तेल में डाल लेंगे। तो ये हमने तेल में डाल दिया है लहसुन और अजवाइन। तो अब इनको हम अच्छे से पका लेंगे, गरम कर लेंगे। इसे अच्छे से पकाना होता है क्योंकि कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो ये हमने गैस ऑन कर लिया है, धीमा कर लेंगे और हम इसे रख देंगे धीमी आंच में। हमारी तो ये परमानेंट कटोरी है मालिश की, इसी में हम अपना तेल गरम करते हैं। और क्योंकि कटोरी जल जाती है तो इसी में हम गरम करते हैं तेल और मालिश के लिए यूज़ करते हैं। थोड़ा तेज़ कर देते हैं क्योंकि टाइम लगता है। इसको अच्छे तक हम पकने तक हम गरम करेंगे तेल को। इसको जल्दी आपको ऑफ नहीं करना है, फ्लेम को अच्छे से पकने देना है, क्योंकि जब पकेगा अच्छे से तभी उसके जो भी गुण होते हैं वो तेल में अंदर जाएंगे। लहसुन और अजवाइन के गर्माहट जाएगी और वही ज्यादा फायदेमंद होता है। तो देखिए ये पक रहा है, देखिए ये अच्छे से पक चुका है लहसुन। तो अब हम इसको फ्लेम को ऑफ कर देंगे, क्योंकि थोड़ी देर ये तेल गरम रहता है तो उसमें भी पकती रहती है लहसुन। इसको थोड़ा सा गुनगुना होने पे हम अपने बेबी को लगाएंगे। थोड़ा सा ये हो जाए फिर इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे। ये देखिए ये पक चुका है, हमने प्लेट में ट्रांसफर कर लिया है। अब हम इसे, क्योंकि पार्थ को थोड़ा सर्दी जुकाम लगा है, कफ हो रहा है और कोल्ड भी हो रहा है, तो इसलिए हम उसकी इससे मालिश करेंगे। इतने गर्म तेल से बेबी की मालिश नहीं करनी है, इसको थोड़ा सा ठंडा गुनगुना होने देना है फिर इसकी मालिश करनी है। और हाँ, इसको अपने बच्चे से जरूर दूर रखिए, क्योंकि बहुत गर्म है तो कोई हानि कुछ ना हो जाए, इसलिए इसको अपने बच्चे से दूर रखें। तो चलिए हम लेके चलते हैं इसे, ठंडा थोड़ा थोड़ा गुनगुना होने पे इसे लगाएंगे। ये हम अच्छे से पहले तलवे में गरम तेल लगा के इसके अच्छे से मसाज कर लेंगे। ये देखिए हल्के हाथ से आप कर सकते हैं। दूसरे पैर में भी इस तरीके से तलवे में हम मसाज कर लेंगे। अगर बच्चे रोए तो उन्हें कोई चीज देख के उन्हें चुप करा सकते हैं। वैसे तो बच्चे एंजॉय करते हैं, पर कभी कभी होता है उनकी जब तबीयत सही नहीं होता है, थोड़ा चिड़चिड़ापन ज्यादा होता है। तो उस समय आप उनको कोई चीज देख के, ये देखिए ये जो नाखून होते हैं उंगलियों के बीच में, यहाँ पे जरूर मालिश करें। ये सब बहुत ऐसी चीजें होती हैं, इसको अच्छे से करें मसाज यहाँ पे। ये जो तेल होता है
ये गर्माहट देता है बच्चों को। पैरों में अच्छे से मालिश करने के बाद अब हम बच्चों की चेस्ट में अच्छे से मालिश करेंगे। इस एरिया में आपको बड़े ही हल्के हाथों से करनी है। ये देखिए, इस तरीके से राउंड राउंड में भी कर सकते हैं। बच्चों की नाभि एरिया में आप थोड़ा सा जो गुनगुना तेल है उसको डाल सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से करना है। मैं भी करना, फिर मैली आपकी भी करेंगे पीहू। ठीक है, क्योंकि मैं भी बहुत बड़ी हूँ, क्योंकि मैं भी बहुत बड़ी हूँ, बाबू से, बाबू की बहन हूँ। कानों में भी इस तरीके से तेल लगा के। मम्मी मेरे कान में मत लगाना, मेरे कान में मत लगाना। बच्चों के हैंड्स में मालिश करेंगे, अंडर आर्म्स में, हथेलियों में अच्छे से रब करेंगे तेल को। और फिंगर्स के बीच की जो एरिया होता है उनको जरूर अच्छे से मसाज करेंगे। बच्चे रेजिस्ट करते हैं पर आपको परेशान नहीं होना है। थोड़ी देर तक वो अपने आप एंजॉय करने लगेंगे। इसी तरीके से दूसरे हैंड में भी। बहुत ज्यादा समय नहीं लगता है मालिश करने पर, तो इसके बेनिफिट्स बहुत ज्यादा होते हैं। ये हमने खुद अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस में आपसे कह रहे हैं। अब हम बेबी को उल्टा कर देंगे, बैक में बेबी को ऊपर उल्टा लेटा दीजिए। ले जाओ अब। बच्चे जब थोड़ा बड़े हो जाते हैं तो रजिस्ट करते हैं। अगर आपका बच्चा बैठने वाला हो गया है तो बैठा के भी मालिश कर सकते हैं आप। ऐसे देखिए, बैठ जाओ। बैकबोन होती है उसके दोनों साइड में आपको मसाज करना है। जिस पोजीशन में आपके बच्चे कंफर्टेबल हो उस पोजीशन में आप मसाज कर सकते हैं। वैसे तो अगर लेट के करवाएं तो बेस्ट है। इसके बाद हम तेल सर में बच्चों के तेल ठोक देंगे। कहते हैं ये वाला जो एरिया होता है यहाँ पे बच्चों के तेल ठोकना चाहिए। चक्की चक्की चड्डी यहाँ निकल आती है। देखिए, कुछ लोग कहेंगे कि ये ओल्ड चीजें हैं, बट ये बहुत बेनिफिट्स करती हैं। पापा खोलो। एक जरूरी बात है, जब भी आप अपने बच्चे की मालिश करें तो फैन बंद कर दीजिए। फैन, एसी, कूलर जो भी है वो बंद करके करिए, क्योंकि इस टाइम पूरी बॉडी एक्सपोज होती है, ठंड लगने के चांसेस होते हैं, तो इसलिए बंद करके करें। थोड़ा सा मसाज कर सकते हैं। और मालिश करने के बाद बच्चों को कपड़े पहनाते हैं। ये मालिश हम मेनली रात में करते हैं, क्योंकि रात में इसके बाद बच्चे को अच्छी नींद आती है, अच्छे से सो जाते हैं और पूरी रात रिकवर करते हैं। क्या ये हम
कर चुके हैं पूरी मालिश पार्थ की, और अब हम इन्हें कपड़े पहनाने जा रहे हैं। कपड़े पहना देंगे। तो इस तरीके से आप अपने बच्चों की मालिश कर सकते हैं, उनको काफी रिलीफ मिलेगा, हमको मिलता है, आपको भी मिलेगा। पार्थ की मालिश करने के बाद अब पीहू की मालिश की बारी थी, तो अब हम पीहू की मालिश कर रहे हैं। तो मालिश करना तो बहुत ही अच्छी चीज़ होती है, इससे बच्चों को बहुत रिलैक्समेंट मिलता है, थकावट दूर हो जाती है। पीहू ने कहा मम्मी मेरी भी मालिश कर दो, तो मैंने कहा ठीक है चलो आप भी मालिश करते हैं। पीहू को भी मालिश करवाना बहुत अच्छा लगता है। देखो कितना खुश हो रही है। अगर आपको लगता है कि मालिश करने में थोड़ा मतलब डिफ़िकल्टी है, तो आप ये भी कर सकते हैं कि अपने बच्चों को जो विक्स आती है बेबी विक्स, उसको छाती में और पीठ में अच्छे से उसको लगा के अपने बच्चों को सुला दें, उससे भी काफ़ी रिलीफ मिलता है। अब पीहू के सर पे हमने तेल लगा दिया, और बस इसी के साथ हमारी आज की वीडियो समाप्त होती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे आपसे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना और अपने बच्चों का ध्यान रखिए। बाय बाय।